I, Rashna Singh from Takshila Model School, and today we are going to continue our class 6 lecture, Science, Chapter 7, Living and Non-Living. In the previous lecture, we have discussed the characteristics of living beings. And characters mein bhi humne ek to discuss kiya tha, structural organization, kaisa hota hai, movement, do they move or not, about their growth, food and nutrition, and respiration. These characteristics we have discussed in our previous lectures, right? And now in this lecture, we are going to discuss about excretion, reproduction, definite lifespan and response to stimuli. Correct? So, ye jo living beings ke characteristics hai, inko aaj hum cover karenge. Now, excretion. Excretion is also a process that takes place inside living beings. Okay, तो ये होता क्या है? सबसे पहले हम ये देखते हैं. Excretion students जैसे living beings हैं. Living beings में बहुत सारे processes होते हैं. कई सारी reactions होती हैं. Digestion होता है. Lot of things takes place, right? तो वहाँ पे जो food होता है या कोई भी चीज़ है, वो by product भी form होते हैं. ठीक है? ऐसी भी चीज़ें form होती हैं जो हमारे body के लिए useful नहीं. They are not at all useful. Waste है वो. तो ये जितना भी वेस्ट प्रोडक्ट फॉर्म होता है बॉडी के अंदर वो रिमूव भी होना चाहिए बॉडी से, राइट? सो व्हाट इज एक्सक्रीशन? द रिमूवल ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट्स फ्रॉम द बॉडी, दिस इज नोन एज एक्सक्रीशन, राइट? रिमूवल ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट्स Removal of waste products from the body is known as excretion. And students, कई बार क्या होता है, कुछ undigested food भी रह जाता है, कि food digest नहीं हो पाता. तो removal of that undigested food, that is known as defecation. That is known as, what is defecation? Defecation is the removal of undigested food from the body. That is known as defecation. Now students, kuch aise cheeze bhi hain, jaise ki salts. To ye extra salts bhi body se remove hona chahiye. To ye kaise remove hota hai? That sweat, salt, and this extra salt is removed from the body in the form of sweat. Okay, in the form of sweat. तो जो sweat होता है basically उसमें salt and water present होता है, जिससे जिसकी help से जो extra salt है वो body से remove होगा, right? तो अभी हमने देखा organisms के बारे में. Now we will look for plants. क्या plants भी excrete करते हैं? Yes, they also excrete some products such as, first of all, plants secrete For the reference, you can take out page number 109. Now, for plants. Plants also excrete. First thing they excrete, that is carbon dioxide. Gas release karte hain, ye unke liye byproduct hai, waste hai, unke liye kuch use nahi hai iska. So, isliye carbon dioxide wo release karte hain. Right? Ab kuch plants aise bhi hote hain, jo kuch liquid release karte hain apne body se, apni bark se. तो उनमें से जैसे कि वैक्स रिलीज होता है, कुछ लेटेक्स या कुछ रिजन्स रिलीज होते हैं, एडहेसिव्स रिलीज होते हैं. अब जैसे कि रबर प्लांट है, तो कई सारे जो रबर आइटम्स हम यूज करते हैं, यूजफुल आइटम्स जो होते हैं, वो इस प्लांट से हमें मिलते हैं. ओके, तो इसी तरीके से बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि गम्स, एडहेसिव जो होते हैं, जिससे जिसकी हेल्प से हम पेस्टिंग कर पाते हैं, राइट? तो वो सारी चीजें, वो एडहेसिव्स भी, वो ग्लूज भी हमें प्लांट्स से मिलता है, और वो उनके लिए, प्लांट्स के लिए वो क्या होता है? वेस्ट प्रोडक्ट. ओके, सो कार्बन डाइऑक्साइड. स्टूडेंट्स, आपने नोटिस किया होगा यहाँ पे मैंने लिखा है कार्बन डाइऑक्साइड भी रिलीज होता है, जबकि प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड इनटेक करते हैं. तो यहाँ पे जो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज वाला केस है,
ये होता है रेस्पिरेशन में। ये मुझे आपको क्लियर करना था कि ये रेस्पिरेशन में ऐसा होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं प्लांट्स। ऑलराइट, तो इस केस में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगा। सो प्लांट्स एक्सक्रीट, व्हाट दे एक्सक्रीट, दे सिक्रीट सम रेजिन्स, दे सिक्रीट सम एडहेसिव प्रोडक्ट्स सच एज गम्स, ओके, एंड दे ऑल्सो गिव अस रबर आइटम्स, ओके, नहीं बेसिकली रबर देते हैं, आइटम्स तो हम खुद से बनाएंगे। Right, excretion also takes place in living beings and it do not takes place in non-living. Okay, आपने कभी देखा है कि non-living things excrete कर रहे हैं? No, never. So now next characteristic is reproduction. What is reproduction? Reproduction, first of all, हम इसका meaning देखते हैं। इसका meaning क्या है? टू रिप्रोड्यूस यंग वंस मीन्स अपने जैसा ही कोई आगे प्रोड्यूस करना, इसको कहते हैं हम रिप्रोडक्शन। टू प्रोड्यूस यंग वंस ऑफ द सेम काइंड, जैसे हम खुद हैं वैसे ही आगे रिप्रोड्यूस करना, दैट इज नोन एज रिप्रोडक्शन। एंड ईच एंड एवरी ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस, फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन बींग रिप्रोड्यूस टू बेबीज, ओके, ह्यूमन बीइंग बेबीज को रिप्रोड्यूस करता है। इसी तरीके से जो कैट्स हैं, कैट्स ऑल्सो रिप्रोड्यूस टू किटन, एंड डॉग रिप्रोड्यूस एंड इट प्रोड्यूसेस पपीज, ओके, इट प्रोड्यूसेस पपी। सिमिलरली इसी तरीके से बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हैं और वो अपने आगे ऑफस्प्रिंग्स को प्रोड्यूस करते हैं, आगे अपने जैसे ही ऑर्गेनिजम्स को प्रोड्यूस करते हैं, ओके। तो ये थी बात ऑर्गेनिजम्स की। नाउ वी विल टॉक अबाउट प्लांट्स। क्या प्लांट्स भी रिप्रोड्यूस करते हैं? यस, दे ऑल्सो रिप्रोड्यूस। स्टूडेंट्स आपने देखा होगा, फ्रूट्स खाए होंगे आप अभी रिसेंटली, मैंगो का सीजन चल रहा है, मैंगोज भी ले रहे हैं आप, तो उसमें सीड होता है बीच में, ओके। इसी तरीके से ऑलमोस्ट ऑल द फ्रूट्स हैव सीड्स इनसाइड दैट, तो वो जो सीड है अगर आप उसको सॉइल में डालते हैं तो वो स्प्राउट करेगा एंड फाइनली दैट विल कन्वर्ट इनटू प्लांट, और फिर वो आगे और मतलब प्रोड्यूस हो रहा है, रिप्रोडक्शन हो रहा है। तो प्लांट्स में रिप्रोडक्शन कैसे होता है? जनरली मोस्ट ऑफ द केसेस में ऐसा ही होता है कि जो फ्रूट है उसके अंदर सीड प्रेजेंट होते हैं और उन सीड्स के थ्रू फर्दर ट्रीज ग्रो होते हैं, राइट? सो उस तरीके से जो प्लांट्स है वो रिप्रोड्यूस करते हैं, ओके। बट ये लिविंग बींग्स का केस था जिसमें जितनी भी चीजें हैं वो सब रिप्रोड्यूस कर रही हैं। बट इन केस ऑफ नॉन लिविंग थिंग्स, डू दे रिप्रोड्यूस? क्या वो अपने जैसा ही और कोई प्रोड्यूस करते हैं? चेयर एक और चेयर प्रोड्यूस करती है? No, it means non-living things do not reproduce, right? Now, next characteristic of living beings, that is definite lifespan. What is lifespan? Lifespan is a period of time in which living organisms survive or live. That is lifespan. Means एक cycle होता है students. जैसे कि कोई भी organism है, पहले वो birth लेता है, birth लेने के बाद वो survive करता है, अपनी activities जो भी perform करनी है वो करता है, and finally live. Basically it lives and finally that leads to death. तो जो time period है in between birth and death, that is known as basically lifespan. Okay? That is known as lifespan. So students, अलग अलग organisms का अलग अलग lifespan होता है, okay? जैसे human beings है, पहले उनका 100 अब हुआ करता था, बट नाउ समवट डिग्रेडेड टू 60 टू 80, राइट?
तो इस तरीके से अलग अलग लाइफ स्पैन होते हैं. सो आई एम जस्ट लुक एट द टेबल, कितने कितने लाइफ स्पैन होते हैं. जैसे कि मैन फ्लाई, इसका 1 डे लाइफ स्पैन है. हाउस फ्लाई 4 वीक, ड्रैगन फ्लाई 4 मंथ्स, हॉर्स 30 ईयर्स, पोलर बियर 42 ईयर्स, चिंपैंजी 59 ईयर्स. इसी तरीके से वर्कर बी, दैट इज 1 ईयर लाइफ स्पैन. माउस का 2 ईयर्स लाइफ स्पैन. क्वीन बी 5 ईयर्स लाइफ स्पैन. डॉग 14 ईयर्स लाइफ स्पैन. एशियन एलिफेंट इज हैविंग 86 ईयर लाइफ स्पैन. एंड मेकॉ, दैट इज हैविंग 80 to 100 ईयर ऑफ लाइफ स्पैन. कोई एक जापानीज फिश है ये, इसका 200+ लाइफ स्पैन होता है. एंड नेक्स्ट टॉर्टॉइज, दैट इज हैविंग 190 ईयर्स ऑफ लाइफ स्पैन. ओके स्टूडेंट्स, लाइफ स्पैन जो है वो वेरी तो बहुत कर रहा है. इवन 1 डे से लेकर 1000 और बहुत लॉन्ग टाइम तक भी वेरी करता है. जैसे 1 डे का हाउस फ्लाई का होता है अबाउट 1 मंथ लाइफ इज हैविंग फॉर हाउस फ्लाई. एंड पाइन ट्री इज हैविंग लाइफ स्पैन ऑफ 1000 ईयर्स, राइट. सो इस तरीके से जो लाइफ स्पैन है वो बहुत ज्यादा वेरी करता है. नाउ नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लिविंग बीइंग्स, दैट इज रिस्पॉन्स टू स्टिमुलाई. अब स्टिमुलाई क्या होता है स्टूडेंट्स? स्टिमुलाई इज एनी चेंज इन द एनवायरनमेंट. ऐसा चेंज जिसकी वजह से कोई भी ऑर्गेनिज्म उसके लिए रिएक्ट करे, एकदम से उसके अगेंस्ट एक्शन शो करे, वैसा चेंज. और उस चेंज को हम कहेंगे स्टिमुलाई, राइट. सो जस्ट टेक एन एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल, वी हैव टेकन अ हॉट बाउल, ओके. अब जैसे ही हम उसको टच करेंगे वैसे ही बहुत ज्यादा स्किन को गर्म लगेगा, हॉट लगेगा, और फिर एकदम से हैंड्स जो है वो पीछे अपने आप को खींच लेते हैं. तो ये था खींचना वापस रिएक्शन, ठीक है. और जो हॉट ऑब्जेक्ट था वो इतना गर्म है तो वो एक्ट करेगा एक स्टिमुलाई की तरह, ओके. दैट इज स्टिमुलाई, एनी चेंज इन द एनवायरमेंट, राइट. तो इसी तरीके से जो स्टिमुलाई होते हैं उनको अलग अलग सेंस ऑर्गन से रिसीव किया जाता है. सपोज कभी स्मेल आती है, बहुत गंदी स्मेल आती है, तो हम नोज क्लोज कर लेते हैं. इस तरीके से स्टिंगिंग स्मेल होती है. ये हमारे जितने भी सेंस ऑर्गन्स हैं, आईज सेंस ऑर्गन है, नोज की स्किन, ठीक है. तो इसमें कोई भी अगर चेंज आता है, सपोज आई के सामने एकदम से फ्लैश लाइट आती है तो एक बार जो आईज है वो बंद हो जाती है, ब्लिंक करती है. तो ये जो ब्लिंकिंग है ये तो होगा रिस्पॉन्स, ओके. और जो एकदम से फ्लैश लाइट पड़ी है दैट इज स्टिमुलाई, राइट. सो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है वो रिस्पॉन्स शो करते हैं स्टिमुलाई. कोई भी चेंज आ रहा है उसका वो रिस्पॉन्स शो करेंगे. इज दैट क्लियर? अब ऑर्गेनिजम्स के साथ साथ क्या प्लांट्स भी ऐसे रिस्पॉन्स शो करते हैं स्टिमुलाई का? प्लांट्स ऑल्सो शो रिस्पॉन्स टू स्टिमुलाई. हाउ? लुक, देयर इज अ प्लांट दैट इज नोन एज मिमोसा प्यूडिका. इसका कॉमन नेम टच मी नॉट प्लांट भी है. टच मी नॉट, ओके. सो मिमोसा प्यूडिका की जो लीव्स होती हैं स्टूडेंट्स, इफ वी आर गोइंग टू टच इट्स लीव्स, ये एकदम से फोल्ड हो जाती हैं, ड्रूप डाउन हो जाती हैं. वाई? हमारा जो टच है वो उनके लिए स्टिमुलाई की तरह वर्क करता है, ओके. अब जैसे वो ड्रूप डाउन हो जाएंगे दैट इज देयर रिस्पॉन्स टुवर्ड्स द स्टिमुलाई, ओके. हमारा जो टच होगा उन लीव्स पर वो एक स्टिमुलाई की तरह एक्ट करेगा, स्टिमुलाई होगा. और उस स्टिमुलाई का रिस्पॉन्स क्या होगा कि वो ड्रूप डाउन हो जाएंगे, ओके. तो इसी तरीके से और भी है, जैसे कि कोई भी प्लांट है, अगर वो प्लांट सन की तरफ मूव करता है, स्टेम जो है वो टुवर्ड्स द सनलाइट मूव करेगा अगर, ओके. इसकी तरफ अगर मूव करने लगेगा, सपोज ये प्लांट है, इस तरीके से जनरली स्टूडेंट्स होता इट हैपेंस, सनलाइट की तरफ प्लांट मूव करता है. सो दिस इज नोन एज फोटोट्रॉपिज्म. This process is known as phototropism. Okay, and this is also a response to stimuli.
यहाँ पे स्टिमुलाई कौन है? सनलाइट, और रिस्पॉन्स क्या है? मूवमेंट टूवर्ड्स सनलाइट। स्टेम का जो मूवमेंट है वो सन की तरफ हो रहा है, सनलाइट की तरफ हो रहा है, जहां से सन रेज आ रही है, ओके उसी साइड हो रहा है। इसी तरीके से स्टूडेंट्स एक और प्रोसेस है, दैट इज नोन एज जियोट्रोपिज्म। एंड व्हाट इज इट जियोट्रोपिज्म? पहले प्रोसेस समझते हैं कि जियोट्रोपिज्म क्या होता है। जियोट्रोपिज्म स्टूडेंट्स, कोई भी चीज अगर अर्थ की तरफ मूव करती है, ओके टुवर्ड्स द अर्थ, दैट इज नोन एज पॉजिटिव जियोट्रोपिज्म। मींस वो ग्रेविटी की तरफ अट्रैक्ट कर रही है। फॉर एग्जांपल रूट्स, रूट्स कहां पे मूव करती है स्टूडेंट्स? रूट्स मूव टुवर्ड्स द ग्रेविटी, नीचे अर्थ की साइड मूव कर रही है, ओके ऐसा तो नहीं होता ऊपर आसमान की तरफ मूव कर रही है, नो। सो प्लांट्स रूट्स शो पॉजिटिव जियोट्रोपिज्म। कौन सा पॉजिटिव जियोट्रोपिज्म शो करती है? ओके दैट शोज पॉजिटिव जियोट्रोपिज्म। बट अगर हम इसका उल्टा लें कि जो स्टेम है प्लांट की, जो स्टेम है वो कैसा मूवमेंट शो करती है? दैट शोज नेगेटिव जियोट्रोपिज्म। मींस अर्थ की तरफ ना जाने की बजाय उल्टा आसमान स्काई की तरफ मूव कर रही है। सो दैट इज नोन एज नेगेटिव जियोट्रोपिज्म। तो वो भी है नेगेटिव जियोट्रोपिज्म, हम उसको मेंशन करेंगे, राइट सो इस तरीके से जो प्लांट्स हैं वो भी रिस्पॉन्स शो करते हैं कोई भी स्टिमुलाई का, ठीक है। अब ये जो स्टिमुलाई क्या था इस केस में? स्टिमुलाई था ग्रेविटी, अर्थ जो है वो अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है, राइट तो जो रूट्स हैं वो तो नीचे जा रही है, बट स्टिल टूवर्ड्स द स्काई, ओके ऊपर की साइड अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, ओके। सो दिस इज ऑल द कैरेक्टरिस्टिक्स वी हैव डिस्कस्ड टुडे, दैट इज ऑफ लिविंग बींग्स। हमने सारे के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स को डिस्कस कर लिया है आज। सो योर चैप्टर कंप्लीटेड हियर। थैंक यू।